हेलो गाइस, मैं आपको आज एक चीज़ बताने जा रहा हूँ। अगर आपने वो सुन लिया आपके कान फटे ही फटे रह जाएंगे। अगर नहीं रहे तो इस वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें। तो मैं बता रहा था कि अगर आपको बहुत ज़्यादा खांसी हो रही है, रुक नहीं पा रही है, खांसी बहुत ज़्यादा हो रही है, तो अगर आप ये चीज़ बनाओगे वो इस वीडियो में मैं अभी आपको बाद में बताऊँगा कैसे बनाते हैं, तो आपकी खांसी रुक जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं।